हेलो मिस्टर ऋषि जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपसे किसी को अर्जेंट बात करना है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। मिस्टर ऋषि जी प्लीज पिकअप द कॉल। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको।